सो गैस निसान अल्टीमा का ये अल्टरनेटर क्या हो रहा है, कभी कभार चार्ज कर रहा है, कभी कभार नहीं कर रहा। जब हमने फिर अल्टरनेटर का सेट देखा फ्रेंड, तो कनेक्टर ऑलरेडी डैमेज हो चुका है और रेक्टिफायर का जो मेल सॉकेट है जिसमें 3 वायर वाला पिन होता है वो ऑलरेडी डैमेज था। तो हमने जब ओपन किया तो कार्बन बहुत सारा लगा हुआ था, इसके कारण से कभी कभार ड्रॉप अल्टरनेटर कर रहा था। तो हमने रिक्वायरमेंट किया फ्रेंड ये रिप्लेस करना है और रेक्टिफायर रिप्लेस करना है, तो मशीन सही हो जाएगा फ्रेंड। तो ये फाइंडिंग किया हूँ प्रॉब्लम ये फ्रेंड। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है फ्रेंड, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। इसी तरीके से हमारे चैनल पे विजिट करते रहें।